नमस्कार दोस्तों, कंप्यूटर टाइपिंग क्लास के डे 8 में आपका स्वागत है। अब तक हम होम रो, टॉप रो, पंक्चुएशन कीज़ और कुछ इंपॉर्टेंट स्पेशल कीज़ जैसे बैकस्पेस, एंटर, शिफ्ट और स्पेस की प्रैक्टिस कर चुके हैं। अब हमें सिर्फ बॉटम रो और ऊपर न्यूमेरिकल कीज़ की प्रैक्टिस करनी है। आज की क्लास से हम बॉटम रो को प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे। अब देखिए, बॉटम रो की जो कीज़ हैं वो होम रो के जस्ट नीचे से स्टार्ट नहीं है, बल्कि थोड़ा राइट से स्टार्ट है। अगर आप टॉप रो से देखें तो ये एंगल तिरछा है। राइट साइड में भी अगर देखेंगे तो ये इस तरह से यानी तिरछा है। तो जब आप बॉटम रो की कीज़ को प्रेस करेंगे उस समय आपको ये याद रखना है कि बॉटम रो की जो कीज़ हैं वो थोड़ा राइट से स्टार्ट है। तो आपको अपनी फिंगर्स को हल्का सा राइट की तरफ ले जाना है, तभी आपकी फिंगर करेक्ट की को प्रेस कर पाएगी। अब सबसे पहले देखते हैं कि आपकी कौन सी फिंगर बॉटम रो की किस की को प्रेस करेगी। तो लेफ्ट हैंड से स्टार्ट करते हैं। पिंकी फिंगर से जेड, रिंग फिंगर से एक्स, मिडिल फिंगर से सी और इंडेक्स फिंगर से वी और बी। यानी जो फर्स्ट 3 फिंगर है, पिंकी, रिंग और मिडिल, ये तो अपने से नीचे की एक एक की प्रेस करेगी। वही इंडेक्स फिंगर 2 की को प्रेस करेगी, वी और बी। ऐसे ही राइट हैंड से पिंकी, रिंग और मिडिल फिंगर प्रेस करेगी फॉरवर्ड स्लैश, पीरियड और कॉमा, और इंडेक्स फिंगर करेगी एम और एन को। तो जो फर्स्ट प्रैक्टिस आप करेंगे वो इस तरह से करेंगे: जेड, एक्स, सी, वी, बी, स्पेस, एन, एम, कॉमा, पीरियड और फॉरवर्ड स्लैश। आप देखिए, जब मैं कीज प्रेस कर रहा हूं तो अपने फिंगर्स को हल्का सा राइट की ओर ले जा रहा हूं। फिर से देखिए, जेड, एक्स, सी, वी, बी में आपको लेफ्ट इंडेक्स फिंगर को थोड़ा और राइट में ले जाना है। स्पेस, अब एन दबाने के लिए आपको राइट इंडेक्स फिंगर को थोड़ा लेफ्ट की तरफ लाना है। इन कीज में सिर्फ एन को दबाने के लिए ही आपको थोड़ा लेफ्ट की तरफ आना है। फिर से राइट की तरफ, एम, कॉमा, पीरियड और फॉरवर्ड स्लैश। तो ये प्रैक्टिस आपको कम से कम 15 से 20 मिनट करनी है। वो इसलिए करनी है ताकि आपके फिंगर्स बॉटम रो कीज को प्रेस करने के लिए यूज्ड हो जाएं। क्योंकि ऊपर की जो 2 रो हैं उनके मुकाबले बॉटम रो कीज को प्रेस करना ज़्यादा चैलेंजिंग है। तो इन कीज से एक्चुअल वर्ड्स बनाने से पहले आपको इस तरह से सिंपल प्रैक्टिस करनी है ताकि आपके फिंगर्स इनके लिए यूज्ड हो जाएं। एक बार जब आप इस तरह से प्रैक्टिस कर लें और आपके फिंगर्स इन कीज पर थोड़ा यूज्ड हो जाएं, फिर आपको सिर्फ इंडेक्स फिंगर से बॉटम रो की प्रैक्टिस करनी है। तो लेफ्ट इंडेक्स फिंगर से स्टार्ट कीजिए। एफ वी एफ स्पेस एफ आर एफ वी एफ स्पेस एफ वी एफ स्पेस एफ टी एफ वी एफ। तो इस लाइन को आपको कम से कम 10 बार टाइप करना है। नेक्स्ट प्रैक्टिस इस तरह से आपको करनी है: एफ बी एफ स्पेस एफ आर एफ बी एफ स्पेस एफ बी एफ स्पेस एफ टी एफ बी एफ। तो इस लाइन को भी कम से कम 10 बार टाइप करें। फिर आपको राइट हैंड में आ जाना है। जे एम जे स्पेस जे यू जे एम जे स्पेस जे एम जे स्पेस जे वाई जे एम जे। तो इसे भी आपको कम से कम 10 बार टाइप करना है। नेक्स्ट एन की के साथ जे एन जे स्पेस जे यू जे एन जे स्पेस जे एन जे स्पेस जे वाई जे एन जे। तो इस लाइन को भी कम से कम 10 बार टाइप करके प्रैक्टिस करें। नेक्स्ट जो प्रैक्टिस आपको करनी है वो करनी है वी, बी, एन और एम, इन 4 लेटर को शामिल करके वर्ड्स बनाने की। जैसे एफ आई वी ई 5 स्पेस एफ ई
VER fever, space FIBER fiber, space VERY very, space EVERY every, space EVERYONE everyone, space HIM him, space THEM them, space TEN ten, space MEN man, space OFTEN often। तो ऐसे ही और वर्ड्स आप ढूंढ सकते हैं जिनमें VBNM ये 4 लेटर शामिल हो। तो डे 8 में ये प्रैक्टिस आपको करनी है। नेक्स्ट क्लास में हम बॉटम रो की बाकी कीज़ की प्रैक्टिस करेंगे। चलिए इस क्लास को यही एंड करते हैं। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।